अगर आपके बच्चे भी सब्जियां नहीं खाते तो ये वीडियो आपके लिए। तो आज की इस रेसिपी के लिए 4 चम्मच रिफाइंड ऑयल में प्याज, अदरक, लहसुन डालकर 2 मिनट के लिए सौते कर लेना। फिर उसमें डालेंगे फ्रेंच बीन्स, गोभी, गाजर, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी, मटर, 1 चम्मच सब्जी मसाला और स्वाद अनुसार नमक डालेकर 3 मिनट के लिए इसको पका लेंगे। 3 मिनट के बाद फिर इसमें डालेंगे रोस्टेड सेवइयाँ। जितनी सेवइयाँ डालेंगे उससे डबल क्वांटिटी में इसमें पानी डालेंगे और 3 मिनट के लिए फिर से कुक कर लेना। फिर इसके बाद इसमें ऐड करेंगे शेजवान चटनी, रेड चिली, ग्रीन चिली, सोया सॉस, टमाटो केचप अच्छे से मिला लेना इन सब चीज़ों को डाल के और गर्मा गर्म सर्व करें। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।